एक गरीब किसान खेत जोत रहा था। अचानक आसमान से जोर की बिजली गिरी और किसान की इकलौती गाय मर गई। किसान जमीन पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगा। ये सब पास बैठी एक नन्ही चिड़िया देख रही थी। चिड़िया उड़कर शहर गई। वहां एक दयालु आदमी को देखा। चिड़िया उसे अपने पीछे खेत तक ले आई। किसान की हालत देखकर आदमी ने मदद के लिए पैसे दिए, लेकिन किसान फिर भी रोता रहा, क्योंकि उसे पैसों से ज्यादा अपने साथी का दुख था। आखिर में किसी ने किसान को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।